दोस्तों, दुनिया की उस अनोखी चिड़िया का क्या नाम है जो जिंदगी भर बिना पानी पिए जीवित रह सकती है? दोस्तों, रनर बर्ड नामक एक ऐसी चिड़िया है जो अपने शरीर में पानी की पूर्ति अपने भोजन से ही कर लेती है, परंतु इसका मतलब यह नहीं है कि यह पानी नहीं पी सकती। असल में इस पक्षी ने अपने जीन को कुछ इस तरह उन्नत कर लिया है कि यदि अपने पूरे जीवन काल में यह पानी का एक भी बूंद न पिए तो यह आराम से जीवित रह सकती है और इसके शरीर पर इसका कोई गलत प्रभाव भी नहीं पड़ता है।